जोहार दोस्तों, इस वक्त हम रांची से महज 60 किलोमीटर दूर हम मिनी लंदन कहे जाने वाले जगह, जिसे हम लोग मैक्लूसीगंज के नाम से जानते हैं, इस जगह पर हम लोग आज आए हुए हैं। ये जो जगह है इसका नाम है सर्वधर्म स्थल। यहाँ पर 4 रिलीजन के यहाँ पे आपको संगम देखने को मिलेगा। यहाँ से हम सबको एक मोटिवेशन लेना चाहिए कि कैसे रिलीजियस जो टॉलरेंस होता है वो हमें सीखना चाहिए और हमें पूरे इंडिया में इसी चीज़ को अप्लाई करना चाहिए। तो आइए हमारे झारखंड में और हमारे झारखंड के धरोहर को देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।